दोस्तों पेंगुलिन एक ऐसा जानवर है जिसकी दुनिया में सबसे ज्यादा ट्रैफिकिंग की जाती है और दोस्तों इस वीडियो को देखने में ऐसा प्रतीत होता है कि ये लोग इस जानवर को परेशान कर रहे हैं। असल में दोस्तों ये सभी फॉरेस्ट रेंजर्स होते हैं जो लोग इस पेंगुलिन की मदद करने के लिए इसको पकड़े होते हैं। रेंजर्स को खबर मिली होती है कि ये पेंगुलिन नाम का जानवर केबल में फंसा हुआ है। ये रेंजर्स कटर की मदद से इस केबल को काटने की कोशिश करते हैं, मगर ये जानवर जितना ज्यादा छोटा दिखता है उतना ही ज्यादा खतरनाक होता है। रेंजर्स पिलास से उस केबल को पकड़ लेते हैं और उसे निकालने की कोशिश करते हैं, मगर ये केबल उसके शरीर में बहुत ही बुरी तरीके से फंसा होता है। आखिरकार काफी मेहनत के बाद इस केबल को निकाल लिया जाता है। इन रेंजर्स के लिए 1 लाइक तो बनता है दोस्तों।